तो हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स। तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में आ गए हैं तो कहीं और जाइएगा मत, बहुत ही बढ़िया बात बताने वाला हूँ मैं आज आपको। ऐसी बात है कि आप मेरी बात पे विश्वास नहीं करेंगे, अविश्वसनीय बात है ये। आज जो मैं बताने वाला हूँ अभी मैं सीधी बता देता हूँ बात को कि बात क्या है। वो एक फ्लाइट की कहानी है। आपने जैसा देखा कि नीला आसमान खा गया उस फ्लाइट को, तो वो क्या स्टोरी है, क्या पूरा का पूरा सीन है मैं बताने वाला हूँ। मैं अभी बता रहा हूँ 1954 में एक फ़्लाइट जर्मनी से टेक ऑफ करती है ब्राज़ील जाने के लिए। और वो फ़्लाइट में क्या होता है पता है, 92 यात्री होते हैं। 92 यात्री उस फ्लाइट में बैठे हुए हैं और वो फ्लाइट जर्मनी से ब्राज़ील में जा रही है। 18 घंटे का ये सफ़र था बराबर। तो 18 घंटे तक तो उस फ्लाइट को वहाँ पे वैसे ही पहुँच जाना चाहिए, पर वैसा नहीं होता। वो फ्लाइट ब्राज़ील पे भी लैंड नहीं करती है और जब पायलट और उनके सभी स्टाफ मित्रों ने ये कोशिश की पता करने की, तो वो फ्लाइट कहीं लैंड ही नहीं हुई है, कहीं पे भी वो लैंड नहीं हुई है। महीनों तक उसकी जांच गई, फिर वो पायलटों ने उसकी जांच करना छोड़ दी कि इस फ्लाइट को तो नीला आसमान खा गया, सब लोग ऐसा बोलने लगे। पर अब और क्या होता है, अब ऐसे देखने वाली अविश्वसनीय बात होती है 35 ईयर्स के बाद, 35 साल के बाद 1989 में वही फ्लाइट ब्राज़ील के एक एयरपोर्ट पे लैंड होती है। तो वो अथॉरिटीज़ और पायलट और उनके स्टाफ ने उनको जो पायलट से कांटेक्ट कर, जो उस फ्लाइट का पायलट था उसे कांटेक्ट करने की कोशिश की, तो वो फ्लाइट में कोई भी कांटेक्ट नहीं हुआ पायलट से। तो ये सब वहाँ पे जा गए और उन्होंने चेक किया, तो क्या उनको देखने मिला पता है, उन सब के कंकाल सीट बेल्ट से बांधे हुए वहीं के वहीं पड़े थे। और ये देख के सब अचंभित रह गए। तो अभी भी ऐसी चीज़ें हुई है कि जिनका जवाब साइंस के पास भी नहीं है। आपको क्या लगता है, आपको मेरी बात सच्ची लगती है या नहीं लगती है, कमेंट में बताइए। और नहीं लगती है तो आप गूगल पे या यूट्यूब पे सर्च करिए और ऐसे ही नई नई चीज़ों के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।